Guys, जैसे कि आप देख रहे हो, मैं अदरक को भून रहा हूँ इस टाइम। ये अदरक है, शायद से आपको दिख रहा होगा। मैं इसको भून रहा हूँ इस टाइम। अगर किसी को खांसी हो रही है तो इसको आप मुंह में रख सकते हो, चूस सकते हो, जिससे कि आपकी खांसी में बड़ा फ़र्क आएगा। बस इस भुने हुए अदरक को गले में मुंह पे रखो और चूसते रहो, बड़ा फ़र्क पड़ेगा।